अब हम कवीता का अंतिम पद पढ़ेंगे जिसके अंतरगत कवी कह रही हैं कि जो सैनिक है इसकी महिमा को सभी जानते हैं केवल वही नहीं जानते जो पाश्चाते सभ्यता से अवगत हैं अर्थात जो केवल अपने स्वार्थ में डूबे हुए हैं जिसे ना तो देश से कोई संबंध है और ना ही देश भक्ती से तो आईए अब समझते हैं प्रस्तुत पद्यांश का भावार्थ कवीता का कभी भी सीधा सीधा अर्थ नहीं निकलता कवीता का पंतियों में एक भाव यानि इमोशन छुपा होता है उस इमोशन को ही हमें ढूंड कर उसका भाव जो है उसका अर्थ निकालना होता है तो भावार्थ का अर्थ होता है कि भावों से भरा हुआ अर्थ भावार्थ होता है कविता का हमेशा, तो देखो, अंधा चका चौंद का मारा, क्या जाने इतिहास बिजारा, साक्षी है उनकी महिमा के, सूर्य चंद्र भुगोल खगोल, कलम आजुन की जय बोल, कलम आजुन की जय बोल, तो देखिए कितना गहरा अर्थ चिपा हुआ है, कि देश के सैनिकों की वीर्ता का जो महत्व है, वो सूर्य भी जानता है, चंद्रमा भी जानता है, भुगोल होता है पृत्वी, और खगोल होता है पूरा आकाश मंडल, यानि सोलर सिस्टम पूरा, तो देखिए वीरों की महिमा को कौन-कौन जानता है सूरे भी, चंद्रमा भी, पृत्वी भी और आकाश मंदल भी, केवल जानता कौन नहीं है वीर सैनिकों और सोतंत्रस्ता से नानियों के बलिदान के बारे में ऐसा व्यक्ति जो स्वार्थी है, जो चकाचोंद का मारा है, जो आज की दुनिया में केवल और केवल अपनी स्वार्थ सिद्धी में लगा हुआ है, जो पाश्चाते सब्विता को अपना रहा है, जो भारते संस्कृती को भूल चुका है, ऐसा व्यक्ति ना तो इतिहास के विशे में कुछ जानता है, अपने भारते इतिहास के विशे में नहीं जानता है किस प्रकार हमारी वीर सेनिक और स्वतंतरता सेनानी देश की आजादी के लड़े इस महत्व को वह बिल्कुल नहीं समझ सकता तो कभी कह रहे हैं उन्हीं स्वतंतरता सेनानियों और वीरों के बलिदान को ध्यान में रखते हुए आज मैं अपनी कलम के क्या आरत है क्योंकि कलम से लिखी हुई बात कभी मिटाई नहीं जा सकती क्योंकि यदि हम एक पुस्तक में वह अपनी कोई भी अभी विक्ति को लिख देते हैं तो वह हमें बरसों बरस तक यानि सालों साल तक वह पंगती हमें याद रहती है इसलिए विद्यारतियों जब आपके गुरु है या आपके अभी भावक हैं आपको हमेशा कहेंगे कि लिख लिख कर याद करें जब आप लिख लिख कर याद करते हैं तो आपको चीज बहुत जल्दी याद रहती है और लंबे समय तक याद रहती है इसलिए कवी भी अपनी कलम के माध्यम, से विरोग क बखान वीरोकी जैजेकार कर रहा है धन्यवाल